हेलो वेलकम बैक टू द चैनल। मैं हूं चेतन तिवारी, आप देख रहे हैं मैच फ्राइडे। सो अपने चैनल वापस आ चुके हैं एक ब्रांड वीडियो लेके। आई होप सब अच्छे होंगे, मैं ब्लॉग्स एंजॉय करे होंगे। सो आज हमारे पास खड़ी है कॉन्टिनेंटल जीटी जो कि है रॉयल एनफील्ड की, और इसमें लगा हुआ है परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट रेड रोस्टर का। और पता है तुम्हें, जीटी में अगर एग्जॉस्ट नहीं लगा रहता तो भौकाल उसका नहीं समझ में आता। तो भाई ने जल्दी से अपनी फर्स्ट सर्विस कंप्लीट कराई और रेड रोस्टर एग्जॉस्ट लगाया, तो भौकाल पूरा है। इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूँ रेड रोस्टर के बारे में, इसकी फ्लाई बाय देंगे और आपको आवाज़ सुनाएंगे। सो टाइम वेस्ट करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सिनेमैटिक एंजॉय करें। मतलब रेड रजिस्टर बेसिकली होता है परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट होता है, और इसकी आवाज़ थोड़ा बेसी रहती है, लाउड बिल्कुल नहीं रहता है रेड स्टार्ट। तो अब इसका मैं फ्लाई बाय आपको दिखाता हूँ, बाइक को स्टार्ट करता हूँ। और यहाँ पास से अपना मीटर कंसोल, इसमें कुछ आता नहीं है वैसे, टीएफटी वगैरह, टीएफटी डिस्प्ले वगैरह नहीं आता। इन लोग मज़ा कर रहे हैं वहाँ पास। और यहाँ टीएफटी डिस्प्ले वगैरह कुछ नहीं आता है, एनालॉग दे देता है। बेसिकली ये रॉ रफ एंड टफ बाइक है जो कि है रॉयल टाइप की थोड़ा फील देती है। बाकी लुक की बात की, लुक 10 और 10 है। और एग्जॉस्ट भी बहुत सेक्सी लग रहा है, ब्लैक पूरा पूरा देख सकते हो। इंजन भी मैट है और पाइप भी मैट है और एग्जॉस्ट भी मैट है, तो बहुत सेक्सी लुक दे रहा है। ब्लैक एंड ग्रे का कॉम्बिनेशन, और ये टॉप वेरिएंट है जीटी का, जो कि देख सकते हैं अलॉय व्हील भी चेंज है। और इसको स्टार्ट करते एक बार आपको साउंड सुनाते हैं। तो अभी लगी है गेयर पे और इसको करते हैं न्यूट्रल। ये हो गई है न्यूट्रल। अब इसको स्टार्ट करते हैं बाइक को, और ये देखो कुछ आइडल साउंड है इसका, और जो कि बहुत ही प्रीमियम साउंड कर रहा है, बेसी है। और थोड़ा बहुत थ्रोटल देते हैं, तो देखते हैं कैसा दिखती है। बैक फायर मारता है जब इंजन गर्म हो जाता है। बाकी अभी ट्यून वगैरह नहीं, भाई बोला है कि ट्यून कराएंगे कोड से, फिर उसके बाद देखेंगे कि कैसा साउंड करती है गाड़ी। तो अब दिखाता हूँ मैं इसका फ्लाई बाय। सो अब मैं इसका देने वाला हूँ फ्लाई बाय। देख सकते हो रेड उससे लगा हुआ है, और बाइक को स्टार्ट करते हैं। बाबू तो बीच में आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया। तो ये था रेड रोस्टर का फ्लाई बाई। मेरे को बहुत अच्छा लगा, बहुत ही बेसी एग्जॉस्ट है, और आप लोग भी अपनी बाइक में इंस्टॉल करा सकते हो। रेड रोस्टर का फ्लाई बाई बहुत ही अच्छा लगा होगा। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, बाकी सब बढ़िया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो का इंतजार को मैं डालता हूँ। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, स्टे रहा। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। चेतन तिवारी साइनिंग ऑफ।